नमस्कार मित्रों, मैं आज आपको बताऊंगा खांसी जुकाम के बेहतरीन तरीके, बेहतरीन योग। इसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा ना तो पैसा खर्च करना है ना दवाई खर्च करनी है। इसके लिए करने हैं छोटे छोटे योग जो आपके खांसी जुकाम को आराम देंगे। यहाँ तक कि आपके टीबी जैसी भयानक बीमारी में भी ये योग अत्यंत लाभकारी है। यदि आपको खांसी आई है, कभी कभी हो जाती है, तो भी ये आराम करेगा। यदि आपको खांसी कंटिन्यू बढ़ी ही रहती है तो भी ये योग आपकी खांसी में आराम देगा। इसके लिए आपको करनी है सबसे पहले सूर्य मुद्रा। सूर्य मुद्रा किस प्रकार करनी है कि आपको रिंग फिंगर को छोटी उंगली से बड़ी उंगली को अंगूठे से दबाना है। इसी प्रकार ये आपको करनी है 10 मिनट। इस प्रकार आप इस मुद्रा को करें। इस प्रकार इसके जब ये 10 मिनट हो जाए, इसके बाद आपको करनी है काकी मुद्रा 10 मिनट। ये राइट हैंड को लेफ्ट कंधे के नीचे और लेफ्ट कंधे को राइट के नीचे, ऐसे इन दोनों हाथों को दबाना है। काकी मुद्रा करनी है आपको 10 मिनट। 10 मिनट किस प्रकार? इस हाथ को इस कंधे के नीचे, इस हाथ को इस बगल के नीचे ऐसे दबाना है। दोनों हाथों को बगल में दबाना है और अंगूठे को बाहर की तरफ रखना है इस प्रकार, और अंगूठे से इसको ऐसे दबाना है। इस प्रकार अंगूठे से दबाना है और थोड़ा गहराई से सांस लेना है। कोशिश करें सांस पेट से ले। लोग पेट से सांस लेना ही भूल गए। ज्यादातर लोग छाती से सांस लेते हैं, छोटी सांस लेते हैं, छाती तक आती है और निकल जाती है। लेकिन जो बंदा पेट से सांस लेता है, जैसे सांस लिया, पेट फूला, पेट में अंदर गया, पेट फूला, तो पेट से सांस ले तो 15 मिनट 10 मिनट आपको सूर्य मुद्रा और 10 मिनट ये काकी मुद्रा करना है, और 10 मिनट आपको करना है लिंग मुद्रा। ये करने में भी ये भी आसान है। ये आप दोनों हाथों को ऐसे फंसाएं और लेफ्ट वाले अंगूठे को सीधा कर दें, बस। और सांस जो है गहराई से ले, पेट से ले। आधा घंटे तक आप जब इस योग को करेंगे, 10-15 मिनट के अंदर ही अंदर ये योग अपना असर दिखाना शुरू करेंगे। और जब आप गहराई से सांस लोगे, गहराई से छोड़ोगे, तो ये अंदर जो जमा कफ है, अंदर ये योग करने से अंदर गर्मी पैदा होगी, और जो आपके फेफड़ों में, गले में जो कफ जमा हो गया है, तो गर्म होने से वो पिघलेगा और बाहर आना शुरू होगा। और बार बार आप देखोगे कि बार बार बलगम आपको मुंह में आ जाता है, आप उसको साफ करना पड़ता है। तो इस योग को करें। इस योग का नाम है एक किस्म से मोबाइल योग, क्योंकि इसको आप बड़े आसानी से कहीं भी कर सकते हो। आप बस में खड़े हो, बस में सफर कर रहे हो, बस में बैठे हो या खड़े हो, तो आप खड़े खड़े करके ऐसे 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 करके बैठ गए, तो आप वहां भी कर लो। ऑफिस में भी आप आराम से कोई काम नहीं कर रहे, उस टाइम करके बैठ गए, ऐसे कर लिया, ऐसे कर लिया और ऐसे कर लिया, बस। तो ये मोबाइल योग है। इनसे आप अपने शरीर से बीमारियों को हटा सकते हैं। इससे आपकी टीबी जैसी भयंकर रोग में भी आराम होगा। इसके साथ साथ आपको जो सावधानी रखनी है वो यही रखनी है कि आपको ऐसी चीजें जिनका तासीर ठंडा हो या फिर ठंडी चीजें, जब तक आप रोगी हैं तब तक आप उन चीजों को अवॉइड करें। और जैसे ही आपकी खांसी जुकाम ठीक हो तो योग मुद्रा को करना बंद कर दे। इसको आपको 10-10 मिनट करके दिन में 3 बार करना है। 10 मिनट सूर्य, अब ये 30 मिनट हो जाएंगे। 10 मिनट काकी मुद्रा, 10 मिनट सूर्य मुद्रा, 10 मिनट लिंग मुद्रा। तो ये 30 मिनट का पैकेज होगा। ये 30 मिनट आपको
दिन में 2 या 3 बार जरूर करना है। आप ये देखोगे कि आप जब पहली बार ही करोगे, आपको तभी आराम लगना शुरू हो जाएगा। और जब तक आप तीसरी तक जाओगे, जैसे तो आपने सुबह किया, दोपहर में किया, फिर शाम को किया, जैसे ही शाम तक आप जाओगे, आप देखोगे कि आपको 50% तक आराम पहुंच गया है। तो इस योग को अपनाएं। और चाहे खांसी आपकी परमानेंट हो, चाहे खांसी आपकी मौसम की वजह से हो, चाहे खांसी आपकी कैसी भी हो, जुकाम चाहे कैसा भी हो, ये तुरंत आराम देगा। और इसको आजमाएं और अपने जीवन से खांसी जुकाम को हटाएं। तो आज के लिए इतना ही। जय गुरुदेव। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।